अस्सलामुअलैकुम। प्लीज़ मेरी इस वीडियो को सब्सक्राइब करें और ये लाल बटन सब्सक्राइब का आपको दिख रहा है, मैं इस पर गोल दे रहा हूँ। ये देखो अब आपको दिख रहा है, मैंने इस पर गोल दे रहा हूँ और आप देख सकते हैं इसको सब्सक्राइब करें और ये घंटी का बटन आपको नज़र आ रहा है, इसको भी ओके करें ताकि मेरी अगली वीडियो आप तक पहुँच सके। शुक्रिया। मैंने ये ऐप्स वाली वीडियो नहीं बनाई, मैंने ये बहुत ढूंढ के बनाई है। ये बहुत अच्छी ऐप्स है, आप देख सकते हैं। मैंने आपके नाम का रिंगटोन ढूंढा है, ये मैंने नीचे लिंक में भी दिया हुआ है और आपको मैं ऊपर भी दिखाऊंगा कि ये कैसे ऑन होती है, इसको कैसे डाउनलोड करना है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, कोई ऐप्स की ज़रूरत नहीं, कुछ भी नहीं करना आपने, खाली आपने ऑन करना है। मैं भी आपको दिखाता हूँ। तो चलो, तो पहले ये बात सुन लो कि मेरी वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना ताकि मेरी अगली वीडियो अब तक पहुँच सके। तो चलो मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। तो आपने पहले क्रोम में जाना है या गूगल में, कोई भी आप ऑन करें तो आपने उसको ऑन करना है। मैं आपको भी इससे गोल दे रहा है, ये क्रोम, ये आपने इसको ऑन करना है। ऑन करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ, इस तरह ऑन करना है। ये भी ऑन हो जाएगा, ये आप देख लेंगे, ये ऑन हो गया है। तो ये मेरा पहले से बना हुआ है, लेकिन मैं आपको पूरा करके दिखाता हूँ ये कहाँ से आता है। तो आपने सर्च में देना है YOURE, योर देना है। ये मैंने से गलत हो गया है, ये आ गया योर, ये मैंने दिया हुआ है योर नेम रिंगटोन मेक वेब्स। तो ये आप देख सकते हैं, आपने इसको ओपन करना है। वो हो गया, ये अभी ऑन हो जाएगा, आप देख लेंगे खुद ही। तो ये ऑन हो गया है, ये आप देख सकते हैं। तो आपने इसको, ये यू नेम रिंगटोन वेपन, इसको आपने ओपन करना है। तो ये यहाँ पर आ जाएगा, ये योर नेम, इसमें आपने अपना नाम देना है। इधर मैं अभी कोई भी नाम दे दूँ, या मैं अपना नाम दे देता हूँ शायान खान। तो मैंने अपना शायान खान नाम दे दिया। इसको करना है तो आपने इधर ये नीचे वाले जो ये लिखी दिया मैंने नोटेशन एंटिम लिखा हुआ कि क्या लिखा हुआ है। तो आपने अब इसमें कोई भी आपको सॉन्ग अच्छा लगे आप दे सकते हैं। मैंने ये गलियां वाला ये एक सॉन्ग दे दिया, ये बहुत अच्छा है, ये भी आप भी छोड़ें, बहुत अच्छा लगेगा। तो आपने ये क्लिक हेयर टू मेक नज़र आ रहा है, इसको आपने क्लिक करना है। क्लिक अभी हो जाएगा, ये क्लिक हो गया अभी, ये आप देख लेंगे। तो ये ऑन हो गया, ये आपको ऊपर नज़र आ रहा होगा। ये वीडियो बन गई है मेरी अभी उसकी, मेरे नाम की रिंगटोन की। तो मैं अभी इसको ऑन करता हूँ, आप देख लें खुद ही। ये आप देख सकते, ये अभी मेरे मोबाइल में थोड़ा मसला आया तो ये इसलिए ये सही ऑन नहीं हो रही, लेकिन इसके साथ सॉन्ग्स कुछ और छोड़ा हुआ है मैंने, इसलिए अभी ये सही नहीं आ रही मेरे पास। ये सॉन्ग्स पर बहुत अच्छा है, इसके साथ मैं आपको भी दिखाता हूँ। तो आपने इसके ये डाउनलोड बटन है, इसको आपने क्लिक करना है, ये भी क्लिक हो जाएगा। ये डाउनलोड, यहाँ पर डाउनलोड हो जाए, आपने इसको क्लिक करना है। तो ये आपकी रिंगटोन डाउनलोड हो जाएगी। तो आप इसको खुद ही बेर ओपन कर लें। तो ये बहुत अच्छा आप ऐप्स है, तो ये आप चेक करें, फिर बताएं कमेंट्स में ये कैसी ऐप्स है। तो मैं अभी इसको काटता हूँ। तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मेरी अगली वीडियो आप तक पहुँच सके। शुक्रिया।